देखिए, ये राजनीति के क्षेत्र में बहुत ही शर्मनाक घटना है। जिस कांग्रेस को समाज में अच्छी भूमिका निभाने का दायित्व निभाना चाहिए था, और खासकर मध्य प्रदेश और देश की राजनीति में देखें तो उनको सशक्त विरोधी दल होकर समाज को एक नई दिशा देने का काम करना चाहिए। ऐसे समय में उनके अध्यक्ष के द्वारा इस प्रकार की नशीली वस्तुओं का बिक्री करना ये घोर निंदनीय कृत्य है, और कांग्रेस वर्तमान समय में इनका शीर्ष नेतृत्व से लेकर नीचे के स्तर तक दिशाहीन हो चुका है। बेबुनियादी आरोप के आधार पर राजनीति कर रहे हैं, मनगढ़ंत आरोप के आधार पर राजनीति कर रहे हैं। जब हमारे मध्य प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय डॉक्टर मोहन यादव जी के नेतृत्व में, प्रदेश के उप मुख्यमंत्री आदरणीय राजेंद्र शुक्ला जी के नेतृत्व में उन्होंने लगातार तय कर रखा है कि हमारे इस क्षेत्र में नशा मुक्त जिला बनाना है, नशा मुक्त प्रदेश बनाना है, और कांग्रेस के कुछ तथाकथित लोग आरोप लगाते रहते हैं, लेकिन सत्यता आज आप मीडिया के कारण, आप लोगों के माध्यम से भी मैं आपको भी धन्यवाद करता हूं, मीडिया के साथियों को, कि उन्होंने सत्य को उजागर किया कि ये आरोप लगाने वाले लोग, कांग्रेस पार्टी के लोग, इनको समाज और देश से कोई लेना देना नहीं। ये नशा की तस्करी करके, नशा का कारोबार करके अपने आप को माला मार कर रहे हैं। इसकी जितनी निंदा की जाए और निश्चित तौर पे घोर निंदनीय है, और मैं पुलिस प्रशासन को भी साधुवाद देता हूं, और इस प्रकार के लोगों को जेल के सिक्कों के पीछे जाना चाहिए जो समाज में नशा को बढ़ावा दे रहे हैं। को लेकर के विपक्ष लगातार हमलावर रहा विधानसभा में, और अब उनकी ही पार्टी से हमने आपसे आग्रह किया ना कि ये बेबुनियाद आरोप, मनगढ़ंत आरोप लगाने के आदी हैं। इनको आरोप लगाने के आड़ में व्यापार करते हैं, और उसी का परिणाम है कि आज कांग्रेस का अध्यक्ष नशा के कारोबार में लिप्त आए और पकड़ा गया, जिसका वीडियो वायरल हो रहा। मैं पुनः आप सभी मीडिया चैनल को और पत्रकार साथियों को और प्रशासन को धन्यवाद देता हूं कि इस प्रकार की कारोबारियों के साथ सख्त से सख्त इनके साथ कार्रवाई करके कठोर इसको सजा मिलनी चाहिए।